दोस्तों स्वागत है हमारा इस यूट्यूब चैनल में। आपको दोस्तों एक ऐसा सिरप दिखाने जा रहे हैं सूखी खांसी का। दोस्तों आप लोग देखिए, ये सिरप अबॉट की है। सबसे पहले तो दोस्तों आपको ये पूरा वीडियो देखना होगा, तभी आपको इसके फ़ायदे और इसकी जानकारी आपको पता चलेगी दोस्तों। तो दोस्तों आप देखिए, ये सिरप खांसी की नंबर 1 दोस्तों है। सूखी खांसी अगर आती है दोस्तों तो आप इसे एक ढक्कन सुबह, एक ढक्कन दोपहर, एक ढक्कन शाम, 3 टाइम लीजिएगा। 2 दिन में खांसी हमारा दवा है दोस्तों। ये आपकी खांसी जैसी भी होगी वो चली जाएगी, गारंटी हमारी फुल है दोस्तों। आपको हर एक आसानी से मेडिकल शॉप पर मिल जाएगी दोस्तों। दोस्तों हमारा ये अबॉट की इसकी कंपनी है दोस्तों। अबॉट इसको प्रोवाइड करती है दोस्तों, और आपको आसानी से दोस्तों हर एक मेडिकल शॉप पे मिल जाएगी। आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाते हैं। ये दुनिया की नंबर 1 सिरप है दोस्तों सूखी खांसी। इसमें देखिए फार्मूले आपको दिखाते हैं। चलिए, नंबर 1 पे आता है डेक्सोमेथाजोलिन हाइड्रोक्लोराइड एंड क्लोरोफेनेरामीन मैलेट। दोस्तों ये सिरप का नाम है दोस्तों। ये अच्छा फेंसिडिल डीएक के नाम से आती है। 60 ml की बोतल है दोस्तों। ये आपको अबॉट प्रोवाइड करती है, और ये एक्सपायरी इसकी हो जाएगी 25 फरवरी में दोस्तों। ये अच्छी सिरप है, आपको बहुत अच्छा रिस्पांस देगी दोस्तों। आप इसे एक बार ज़रूर यूज करिएगा। किसी को भी आती हो खांसी तो उसको सलाह दीजिएगा दोस्तों, आपको ये अच्छा रिस्पांस देगी। नंबर 1 सिरप दोस्तों है, दुनिया की नंबर 1 सिरप ये दोस्तों हैं। आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। 2 या 3 दिन में आपको बहुत, चाहे जैसी भी खांसी, सूखी खांसी आती हो, 1 महीने से आती हो या 1.5 महीने से आती हो दोस्तों, बहुत अच्छा रिजल्ट देगी ये। चलिए दोस्तों, अगले वीडियो में आपको बात करते हैं। आपको अच्छे प्रोडक्ट की वीडियो दिखाते रहेंगे दोस्तों लाइव प्रूफ के साथ। आप हमारे चैनल पे बने रहिएगा दोस्तों, और ना कुछ करिएगा तो एक लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको अगला वीडियो अगर बनाएंगे दोस्तों हम जिसके बारे में, तो आप तक बहुत जल्दी पहुंचेगा, तुरंत वीडियो आपके तक पहुंचेगा दोस्तों। और कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको कैसी सलाह लेनी है दोस्तों। नमस्कार, प्रणाम दोस्तों। चलते हैं अगले वीडियो में, आपको अच्छी वीडियो बनाएंगे दोस्तों।